जब आप सोते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी ज्यादा रिलैक्स हो जाती हैं कि आपकी एयरवे, सांस की नली थोड़ी संकरी हो जाती है। जब आप सांस अंदर और बाहर लेते हैं तो हवा को नीचे जाने में दिक्कत होती है। आपका शरीर जबरदस्ती हवा को नीचे धकेलता है, जिससे गले के रिलैक्स हुए टिश्यू वाइब्रेट करने लगते हैं। यही वाइब्रेशन वो खर्राटे की आवाज बनाते हैं जो सबको परेशान करती है। वैसे तो खर्राटे आमतौर पर कोई बड़ी दिक्कत नहीं होते, लेकिन अगर ये बहुत ज्यादा और तेज हैं, तो ये ऑक्सीजन की कमी का संकेत भी हो सकते हैं।